दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल बीसी फार्मासिस्ट। मेरा नाम है बेबी और आज का हमारा टॉपिक आपके लिए बहुत ज़्यादा यूज़फुल है क्योंकि दोस्तों बारिश का मौसम स्टार्ट हो गया है और घर घर में खांसी, सर्दी, ज़ुकाम की तकलीफ़ें होती रहती हैं। और दोस्तों एक और बात बोलना चाहूँगी कि दोस्तों मैं जो भी वीडियो बनाती हूँ उसमें आपको जो भी जानकारी देती हूँ उसमें सारी जानकारी आपको एक बार में दे देती हूँ दोस्तों, क्योंकि मुझे ज़्यादा एडिटिंग करना नहीं आता है। इसके लिए दोस्तों प्लीज़ मेरे चैनल को सपोर्ट करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, बेल आइकन दबा के ऑल करें ताकि ऐसी यूज़फुल वीडियोस आपको मिलती रहे। और दोस्तों आपको किसी भी मेडिसिन से या किसी भी डिजीज़ से रिलेटेड कोई भी जानकारी चाहिए तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं, मैं उस पर वीडियो बनाऊंगी और आगे का मेरा वही टॉपिक होगा और उसके बारे में मैं आपको सारी जानकारी दूंगी। तो दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। स्क्रीन पे आप डाबर हनीटस अडुल्सा कफ सिरप की पैकिंग देख सकते हैं। 100 ml की इसकी पैकिंग होती है और मार्केट में आपको ये 90 रुपये में मिल जाती है, 90 रुपीज़ में। और डाबर इंडिया लिमिटेड इसकी मैन्युफैक्चरर है। इस सिरप की खास बात यह है दोस्तों कि एक आयुर्वेदिक सिरप है, इसे लेने के बाद आपको नींद नहीं आती है। और दूसरी खास बात यह है दोस्तों कि एलोपैथिक जो मेडिसिन आप लेते हैं तो सूखी खांसी और गीली खांसी के लिए आपको अलग अलग सिरप लेना पड़ता है, लेकिन ये जो डाबर हनीटस अडुल्सा कफ सिरप है इसे आप लेते हैं तो इसे आप सूखी खांसी और गीली खांसी दोनों में ले सकते हैं। दोनों में ये 100% इफ़ेक्टिव है दोस्तों। और दोस्तों इसके इंग्रेडिएंट्स की बात करें तो इसमें बहेड़ा है, अडुल्सा है और सुंठी है जो कि बलगम में काफ़ी इफ़ेक्टिव है। आगे बात करें दोस्तों तो इसमें कंटकारी और पिपली है जो कि खांसी में काफ़ी इफ़ेक्टिव है। और आगे बात करें दोस्तों तो मुलेठी और कंटकारी जो कि ये गले में जो इरिटेशन होती है उसमें काफ़ी इफ़ेक्टिव है। और आगे बात करें दोस्तों तो तुलसी और हल्दी जो कि सर्दी और ज़ुकाम में काफ़ी इफ़ेक्टिव है। और दोस्तों आगे बात करें बहेड़ा और पिंपली जो कि चेस्ट कंजेशन में काफ़ी राहत पहुंचाता है। तो दोस्तों इसके यूज़ की बात करें तो अगर आपको सूखी खांसी या गीली खांसी आ रही है तो दोनों में आप ये सिरप ले सकते हैं, दोनों में आपको 100% रिज़ल्ट देता है दोस्तों। और आगे बात करें तो अगर आपको सर्दी और ज़ुकाम की तकलीफ़ है तो भी आप सिरप ये ले सकते हैं। और दोस्तों जिन्हें अस्थमा की तकलीफ़ है वो भी ये सिरप ले, उन्हें काफ़ी अच्छा रिज़ल्ट मिलेगा। और दोस्तों जिनके गले में खराश हो रही है वो सिरप ये ले, उन्हें भी काफ़ी अच्छा रिज़ल्ट मिलेगा। और जिन्हें गले में सूजन हो रही है वो भी ये सिरप ले, उन्हें काफ़ी अच्छा रिज़ल्ट मिलेगा। और दोस्तों जिन्हें ब्रोंकाइटिस की प्रॉब्लम है, मतलब बहुत ज़्यादा खांसी आती है तो जो हमारी श्वास नलिका है उसमें सूजन हो जाती है, तो अगर आप ये सिरप पीते हैं तो वो सूजन ख़त्म हो जाती है। और दोस्तों चेस्ट कंजेशन की बात करें, जैसे कि बहुत ज़्यादा खांसी आती है, सूखी खांसी, तो हमारे जो छाती है उसमें बलगम जमा हो जाती है, तो ये सिरप क्या करता है तो ये सिरप उस बलगम को पतला करता है और उसे बाहर निकालता है। तो उससे क्या होता है, उससे हमारी जो छाती में बलगम जमा हुई रहती है वो बाहर निकल जाती है और हमें काफ़ी आराम मिलता है। तो दोस्तों इसकी डोज की बात करें तो अगर आपको इसे बच्चे को देना है तो आप 5 ml एक एक चम्मच 5 ml दिन में 3 बार खाना खाने के बाद दें। और ये सिरप अगर बड़े ले रहे हैं तो 10 ml दिन में 3 बार खाना खाने के बाद लें। और दोस्तों एक जानकारी और देना चाहूँगी कि आप कोई भी सिरप पीते हैं तो उसे पीने के बाद तुरंत पानी ना पिए, क्योंकि क्या होता है कि आप सिरप पीते हो उसके तुरंत बाद पानी पीते हो तो वो अच्छा रिज़ल्ट नहीं देता है। तो कोई भी आप सिरप पिए तो उसके तुरंत बाद पानी न पिए तो आपको काफ़ी अच्छा रिज़ल्ट मिलेगा किसी भी सिरप का। और दोस्तों ये सिरप जो गर्भवती महिलाएं हैं वो भी ले सकती हैं, इसका उन्हें कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं होगा। और जो महिलाएं बच्चों को दूध पिलाती हैं वो भी ये सिरप पी सकती हैं, उन्हें भी कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं हो गया। तो दोस्तों ये तो इससे यूज़ डोज की बात हो गई। इसके साइड इफ़ेक्ट की बात करें दोस्तों तो एक आयुर्वेदिक सिरप है तो इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। और दोस्तों आप ये जो सिरप मैंने बताया है डाबर हनीटस अडुल्सा कफ सिरप,
तो कोई भी कफ सिरप हो दोस्तों, आपको जो भी डोज बताई गई है उतनी ही ले, उससे ज़्यादा ना ले, तो इसका कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं होगा। और दोस्तों, जैसा कि मैंने आपको हमेशा कहा है, आज फिर से कहूँगी कि आप कोई भी मेडिसिन लेते हैं, खुद लें या फिर बच्चों को दें, तो सबसे पहले आप अपने डॉक्टर से कंसल्ट करें, उसकी सलाह लें, उसके बाद ही आप कोई भी सिरप खुद लें या फिर बच्चे के दें। इसी के साथ मेरा वीडियो समाप्त होता है दोस्तों। बाय बाय, थैंक यू।